एक महिला जो अपने बच्चे को बचाने के लिए जी जान से भागती है और यह डायनासोर उसके पीछे लगता है। और जैसे ही नदी पास आती है तो वह औरत उस बच्चे को नदी में एक टोकरी में रखती है। बच्चा टोकरी में बहते बहते जाता है। तब वहाँ सामने से बिल्ली आती है और उसे दिखता है तो यह बच्चा टोकरी के साथ बह रहा था। वह बच्चे को उठाती है और भागने लगती है। तब उसके भी पीछे डायनासोर लगता है, लेकिन वह कैसे भी छुप जाती है और बच्चे को बचाती है। बिल्ली के लिए तो लायक बनता है।